वेलकम बैक टू माय मिनी ब्लॉग गाइस। तो आज फिर से मैं गई थी वैद्य हॉस्पिटल तो मेरा रिपोर्ट दिखाने के लिए। और मैंने डॉक्टर को पूछा क्यों मुझे ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो रहा है बार बार। तो वो लोग बोल रहे थे आई थिंक तुम्हें थायराइड ज़्यादा है और ये भी हो सकता है कि मुझे साइनस का प्रॉब्लम है। तो डॉक्टर ने फिर से मेडिसिन चेंज करके दिया और मैं इतना टेंशन कर रही थी कि मेरा फेस भी डल हो गया था। मेरा हस्बैंड मेरी मम्मी ऑलवेज़ बोलती रहती है कि क्यों इतना टेंशन कर रही हो, क्यों इतना स्ट्रेस ले रही हो। अभी मेडिकल ट्रीटमेंट इतना फास्ट है कि इससे बड़े बड़े प्रॉब्लम का भी सल्यूशन होता है। तुम मेडिसिन ले रही हो ना, डॉक्टर दिखा रही हो, फिर तुम ठीक हो जाओगी, मत करो इतना टेंशन। फिर भी मैं टेंशन करती रहती हूँ। बट यही है ज़िंदगी, ऐसे ही जीना पड़ेगा। लाइफ में सुख है दुख है, इसी के साथ हम लोगों को जीना पड़ता है। सो इसी के साथ वीडियो एंड करती हूँ गाय। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।